ये हमारे दोस्त हैं, मशीन चला रहे हैं। अभी हमारी मशीन खड़ी है तो मैं सोचा कि चलो आज इन्हीं का वीडियो बना के डाला जाए यूट्यूब पे। ये देखिए वर्क टाइम। ये आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ। यही हम लोग का काम है भाई, ब्रेकर मारना। बहुत शानदार मशीन चलाते हैं।